आप भी सर्दी खांसी होते ही बिना डॉक्टर की सलाह दवा ले लेते हैं तो सावधान हो जाइए। एक्सपर्ट के मुताबिक ओवर द काउंटर दवाएं हमेशा सुरक्षित नहीं होती हैं। सर्दी खांसी में ली जाने वाली पेन किलर दवाएं दिल, दिमाग, लीवर और किडनी को नुकसान पहुंचा सकती हैं। ज्यादा इस्तेमाल से ब्लड प्रेशर बढ़ता है, दिल की धड़कन तेज हो जाती है, नींद नहीं आती और बेचैनी भी हो सकती है। खांसी दबाने वाली दवाओं का गलत उपयोग दिमाग पर असर डाल सकता है। वहीं पैरासीटामोल लेने से लीवर, किडनी डैमेज हो सकती है। डॉक्टर कहते हैं बिना पर्ची दवा लेना समझदारी नहीं है। हालांकि बीमारी में भी सलाह जरूरी है। इस तरह की खबरों के लिए बने रहना नेक्स्ट ब्रॉडकास्ट के साथ।